Hi dear friends, can I be healthy without my environment being healthy? The answer is no. If my environment is unhealthy, I may also be unhealthy. So dear friends, our today's topic is One Health, because now we cannot isolate our health. It is interacted and interrelated with our environment, the animal health, the plant health, and the human being health. Because 70 to 80% of the infections what we face are caused by either animals or plants. So I am your friend Gaurav Maroha. Hello everyone. So let us start today's topic, that is One Health. So nowadays, the concept of One Health is discussed among the COVID crisis. So the concept of One Health means the health of the human beings, the health of the animals, and health of the plant are not different thing. They are one and the same. Ekal swasthya ka tatpare hai कि इंसान में होने वाली बीमारियां या इंसान का स्वास्थ्य, जीव जंतुओं का स्वास्थ्य, वनस्पतियों का स्वास्थ्य और उनसे संबंधित बीमारियां अलग नहीं है, ये सब इंटरकनेक्टेड हैं। सो वन हेल्थ कंसेप्ट बिलीव्स ऑन इंटर रिलेशनशिप अमंग द हेल्थ ऑफ द एनिमल, ह्यूमन बीइंग एंड द एनवायरनमेंट। वन हेल्थ जैसे बता रहा है, वन हेल्थ हाउ कोऑर्डिनेशन अमंग द एनिमल हेल्थ, the human health, the plant health, and the environment. So what is the need of the One Health? So there is a now greater crisis like COVID-19 we have seen, and this disease among human beings is perhaps transmitted through the wet market, perhaps transmitted through the animal flesh, perhaps transmitted through the bats, so perhaps transmitted through the flesh of the pangolin. So कहीं ना कहीं COVID-19 जो है पशुओं के मांस खाने से human being में हुआ है. So there now among in COVID crisis there is a greater need, and the disease which spill over from animal to human being are known as zoonotic disease. तो ऐसी बीमारियां जो पशुओं से मानव में आती है उनको ज़ूनेटिक डिजीज कहते हैं. एंड द ज़ूनेटिक थ्रेट्स रिप्रेजेंट मोर देन 60% ऑफ द इमर्जिंग इन्फेक्शियस डिजीज वर्ल्ड वाइड. और पशुओं से इंसानों में इस समय बहुत ज़्यादा रोग हो रहे हैं, और अगर हम गणना करें तो इंसान में आने वाली हर 10 डिजीज में से 6 डिजीज जो इन्फेक्शियस नेचर की है वो पशुओं से आए हैं. सो द ज़ूनोटिक थ्रेट रिप्रेजेंट 60%, मोर देन 60% अमंग द इन्फेक्शियस डिजीज. एंड नाउ पीपल आर इन मोर कॉन्टेक्ट विद द डोमेस्टिक एनिमल्स, विद पेट्स, विद लाइफ स्टॉक्स. अब पहले से ज़्यादा इंसान पालतू पशुओं के करीब है. एंड एनिमल health is important. They provide us food, fiber, livelihood, and education. And animal health is connected with us not only environmentally and biodiversity wise. They are important. They also provide us economic wealth. तो उनकी health होना भी बहुत अच्छी ज़रूरी है. Plant health होना बहुत अच्छी ज़रूरी है. And number of land has been claimed by human beings. As a result, there is a deforestation. There is more intensive farming. So why we have ruined the our environment. So there is a greater need for One Health. तो अब चूँकि हमने मानव जो है उसने जंगल जंगलात को बहुत जगह नुकसान पहुँचाया है, और वो पशुओं के पहले से ज़्यादा कॉन्टेक्ट में है, तो One Health की अब उतनी ही ज़्यादा ज़रूरत है. मिस्टर तरुण कुमार पिथोड़े, ऑल इंडिया 7th रैंक इन IAS 2009. गौरव मारवा सर का बहुत बड़ा योगदान है मेरी सफलता में. एंड सिंस आई वाज अ रेगुलर स्टूडेंट ऑफ हिज क्लास, आई डिड नॉट अटेंड एनी अदर कोचिंग इन दिल्ली और एनीवेयर एल्स फॉर जनरल स्टडीज, एंड आई एम पर्सनली थैंकफुल टू हिम. सो दीज आर द ज़ूनोटिक डिजीज
which human being have suffered from animals like rabies, Q fever, anthrax, ringworm, Ebola, so बहुत सारी disease होती हैं. Similarly, अगर हम देखें what are the plant disease which are carried by human beings, so the plants are infected by the pathogens. The plants may be infected by different pathogens, and those infected plant, if we eat, so it compromise our immune system. तो बहुत सारे ऐसे plants हैं जिनमें bacteria या fungal disease हो या कुछ हो और हम उसे खाएं, तो फिर human immunity भी कहीं ना कहीं compromise होती है. या suppose करिए एक infected bat है, वो एक fruit को खाता है और छोड़ देता है, फिर उस fruit को हम खाते हैं. If that is an infected fruit, that may cause disease to us. So how the One Health approach works? So the One Health approach requires the synchronization of multi-level agencies, the cooperation of human, animal and environment. It needs a coordination and interaction among the human health related experts, the animal health related experts and the environmentalist. तो ये कैसे अचीव होगी, इसमें जो मानव के स्वास्थ्य से संबंधित विशेषज्ञ हैं जैसे डॉक्टर्स, नर्सेस, या जो एनिमल हेल्थ से रिलेटेड लोग हैं लाइक वेटरनरी डॉक्टर्स, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट, या एनवायरनमेंट से रिलेटेड लोग हैं जैसे इकोलॉजिस्ट, वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट, वो मिलें आपस में, वार्तालाप करें और वो निष्कर्ष निकालें. सिमिलरली गवर्नमेंट लेवल की बात करें तो इट नीड्स मल्टी लेवल कोऑर्डिनेशन, फेडरल लेवल कोऑर्डिनेशन एंड द कोऑर्डिनेशन अमंग वेरियस एजेंसीज लाइक द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट, लाइक द मिनिस्ट्री ऑफ अदर मिनिस्ट्रीज विच हेल्प टुगेदर, लाइक द मिनिस्ट्री फॉर वेटरनरी विच इज़ इन द स्टेट, विच इज़ एट स्टेट लेवल. सो इट इज़ एक्चुअली एफर्ट विच इज़ नीडेड एट मल्टी लेवल, वर्टिकली एज वेल एज हॉरिजॉन्टली, यानी केंद्र और राज्य के संबंध में भी की भी आवश्यकता है इसमें, और जो विभिन्न मंत्रालय हैं केंद्रीय स्तर पे उसके समन्वय की भी आवश्यकता है, और राज्य स्तर पे भी जो मंत्रालय हैं उनकी भी समन्वय की आवश्यकता है. जैसे हमने देखा कि इट नीड्स द कोऑर्डिनेशन अमंग वेरियस मिनिस्ट्रीज, लाइक सेंट्रल लेवल एक मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट. जैसे हमने देखा कि केंद्र स्तर की बात करें तो स्वास्थ्य मंत्रालय, पर्यावरण मंत्रालय, वन मंत्रालय, तो कृषि मंत्रालय, इनके समन्वय की आवश्यकता है. अब हम बात करते हैं कि इज वन कंसेप्ट ऑफ वन हेल्थ इज देयर इन इंडिया. सो यस, इन 1950s देयर वाज अ डिजीज नोन एज KFD, दैट इज कायसोनोर फॉरेस्ट डिजीज. सो दिस डिजीज वाज मोर फैटल देन द COVID-19. सो ये जो डिजीज है इन्फेक्टेड रोडेंट एंड मंकीज से ह्यूमन बींग्स में आई थी. आप देख रहे हैं द ग्राफिक्स इज देयर दैट द KFD डिजीज, द काइनोसोर फॉरेस्ट डिजीज. सो दिस इज माइट हैव कम फ्रॉम रोडेंट. आप देख रहे हैं चूहे से आ सकती थी, इंडिया में आई, और आप देख रहे हैं इन्फेक्टेड मंकीज से आई. सो दे हैव कास्ड हैवी डेमेज टू द ह्यूमन हेल्थ एंड इट कुड क्रिएट मस्कुलर प्लेन, वोमिटिंग एंड ब्लीडिंग. सो वेन दिस डिजीज अरोज, so there was a multidisciplinary coordination of that time among the virus research institute, which is currently known as National Institute of Virology Pune, then the World Health Organization and the Bombay Natural History Society. तो जब 1950 में ये डिजीज़ आई थी KFD, उस समय भी समन्वय हुआ था उस ज़माने में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और भारत में, अब जिसको हम बोलते हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, उस समय बोला जाता था वायरस रिसर्च सेंटर, देन बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री, इन्होंने आपस में समन्वय किया था, पहचान की थी कैसे डिजीज़ आई. एंड रिसेंटली देखें 2018 केरल हैड निपाह वायरस आउटब्रेक. सो इट अगेन इट रिक्वायर्ड हाउ द निपाह हैड कम. सो उस सोर्स को पता लगाना, उसको पीपल शुड बी एजुकेटेड टू अवे फ्रॉम द दोस पर्टिकुलर काइंड ऑफ एनिमल और वेजिटेशन. तो निपाह वायरस आप देख रहे हैं, दिस इज वॉट इज ग्राफिक्स ऑफ निपाह वायरस. वॉट इज निपाह वायरस, तो आप देख रहे हैं नॉर्मली दिस वायरस कुड बी हैविंग दिस वायरस कुड बी देयर ऑन द बैट्स और इट कुड बी देयर ऑन द पिग्स. सो द ह्यूमन बींग कम इन कॉन्टेक्ट विद द पिग्स, जैसे कि जो पिग फ्लैश है वो अगर ह्यूमन बींग ने खाया
या ह्यूमन बीइंग इज इन कॉन्टेक्ट विद द स्पिल ओवर ऑफ द बैट्स, तो बैट्स का जो भी अवशेष है, जैसे बैट ने फ्रूट खाया और वही फ्रूट अगर ह्यूमन बीइंग ने कंज्यूम किया तो ह्यूमन बीइंग को ये वायरस हो सकता है, निपाह वायरस। या जो बैट्स हैं उन्होंने उनका एक्सक्रीशन, उनका उनका मूत्र, उनका मल अगर कहीं ह्यूमन बीइंग कॉन्टेक्ट में आ जाता है तो उससे भी हो सकता है ये ह्यूमन बीइंग को। सो अगेन इन 2018 टू आइडेंटिफाई निपाह वायरस आउटब्रेक दिस कंसेप्ट वाज हेल्पफुल एंड टू काउंटर इट नाउ वी हैव नेशनल मिशन ऑन बायोडाइवर्सिटी एंड ह्यूमन वेलबींग। तो वर्तमान में हमारे यहाँ एक राष्ट्रीय स्तर पर मिशन है जो कि जैव विविधता और मानव को साथ लेके चलता है। सो दिस इज़ एन अटेम्प्ट टू फाइट विद द प्रॉब्लम। सो बट देर आर इशूज इन वन हेल्थ इन इंडिया, दैट इज़ द रेगुलेटरी फ्रेमवर्क। इन इंडिया देर आर डिफरेंट मिनिस्ट्रीज, देर इज़ अ लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन, देन समटाइम देर इज़ अ लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन सेंटर एंड द स्टेट, सो दीज आर सम इशूज। तो भारत में इससे संबंधित बहुत सारे मुद्दे हैं, जैसे केंद्र राज्य में, कई राज्यों में तनातनी होती है, यानी बहुत सारे समय जो मंत्रालय हैं उनके बीच में समन्वय का अभाव होता है। तो दीज आर सम इशूज इन्वॉल्व इन इट। सो वट इज़ द वे फॉरवर्ड बात करें, सो दिस वन हेल्थ इज एन इशू, इट नीड्स अर्जेंट अटेंशन, इट नीड्स मल्टी मिनिस्ट्रियल कोऑर्डिनेशन, इट नीड्स कोऑर्डिनेशन इन एट द फेडरल लेवल एंड इट नीड्स इंटरनेशनल लेवल कोऑर्डिनेशन, बिकॉज इट्स ए क्वेश्चन ऑफ सर्वाइवल ऑफ ह्यूमन बींग। सो वन हेल्थ अब बहुत ही इम्पॉर्टेंट विषय है, बहुत महत्वपूर्ण विषय है, जिसमें राष्ट्रों के बीच समन्वय होना है, एक राष्ट्र के अंदर केंद्र राज्य के बीच में समन्वय होना है और किसी देश के अंदर विभिन्न मंत्रालयों में समन्वय होना है, जिससे सारे मानव प्रजाति की रक्षा की जा सके। थैंक यू।